हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू योर चैनल नॉलेज इज पावर। तो आज हम क्लास 8 के साइंस के 13th नंबर चैप्टर को करेंगे जिसका नाम है साउंड। तो साउंड ये जो चैप्टर है इसके ऊपर हम कुछ एमसीक्यूज क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन ठीक टाइम से मिलता रहे। केवल साइंस नहीं, हमने मैथमेटिक्स के ट्राइदिस हो या फिर एसएसटी के बहुत सारे सॉल्यूशंस हम इस चैनल पे छोड़ते रहते हैं, तो फिर आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके लिए। तो 1 नंबर क्वेश्चन, साउंड इज ए काइंड ऑफ, साउंड इज ए काइंड ऑफ, इट इज अ काइंड ऑफ वर्क, एनर्जी, फोर्स और प्रेशर। इट इज काइंड ऑफ एनर्जी, साउंड इज ए काइंड ऑफ एनर्जी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 हॉर्स इज इक्वल टू, 1 हॉर्स इज इक्वल टू कितना? 1 वाइब्रेशन पर मिनट, 10 वाइब्रेशन पर मिनट, 600 वाइब्रेशन पर मिनट, 60 वाइब्रेशंस पर मिनट। इट इज 60 वाइब्रेशंस पर मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन व्हिच मीडियम साउंड ट्रैवल्स फास्टर, कौन से मीडियम में साउंड ज़्यादा तेज भागता है? इट इज मेटल। ओके, मेटल, वाटर, सेम इन ऑल मीडियम, एयर, इट इज मेटल में साउंड तेज भागता है। द पिच ऑफ साउंड डिपेंड्स अपन, पिच ऑफ साउंड डिपेंड अपन क्या? फ्रीक्वेंसी, वेवलेंथ, टाइम पीरियड, एम्पलीट्यूड। इट इज फ्रीक्वेंसी। पिच ऑफ साउंड डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी। ओके, फ्रीक्वेंसी जो अप एंड डाउन का फ्रीक्वेंसी होता है उसका। When we say that sound travels in a medium, what we mean? When we say that sound travels in a medium, what we mean it? The particles of the medium travel, the source of travel, the disturbance travels, or the medium travels. The disturbance travels, या जो disturbance travels करता है उसको हम बात करते हैं, उसको हम बोलते हैं, जब बोलते हैं साउंड ट्रैवल्स इन ए मीडियम वी मीन इट द डिस्टर्बेंस ट्रैवल्स। ओके, ईयरबड इज ए पार्ट ऑफ, ईयर ड्रम इज ए पार्ट ऑफ, 6 नंबर क्वेश्चन, ईयर ड्रम इज ए पार्ट ऑफ हियरिंग ऑर्गन, ईयर ड्रम इज ए पार्ट ऑफ साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन, skeletal system, hearing organ and reproductive organ. It is a hearing organ. One of the most common well-known periodic motion is that of, one of the most common well-known periodic motion is that of simple pendulum. सिंपल पेंडुलम, जो पेंडुलम इधर से उधर होता है उसको इट इज ए वेल नोन पीरियोडिक मोशन। ओके, साउंड प्रोपागेट मैक्सिमम इन, साउंड प्रोपागेट्स मैक्सिमम इन सॉलिड। ओके, सॉलिड में वो सबसे ज़्यादा प्रोपागेट्स करता है। व्हाट इज द लेंथ ऑफ वोकल कॉर्ड इन मैन? मैन के जो मैन में जो वोकल कॉर्ड होता है वो उसका लेंथ कितना होता है? इट इज 20 mm, 20 mm मतलब 2 सेंटीमीटर। ओके, 2 सेंटीमीटर होता है। द वॉइस बॉक्स इज ऑल्सो कॉल्ड, क्या बोलते हैं वॉइस बॉक्स को? क्या बोलते हैं? स्टोमक, हार्ट, लैरिंक्स एंड माउथ। इट इज लैरिंक्स। ओके, लैरिंक्स। द नॉइज पोल्यूशन इज हार्मफुल फॉर, द नॉइज पोल्यूशन इज हार्मफुल फॉर ह्यूमन, कैट, बर्ड, ऑल। इट इज हार्मफुल फॉर ऑल, सभी के लिए ये हार्मफुल है। ओके, नेक्स्ट, लार्ज एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड वाइब्रेशंस विल प्रोड्यूस, लार्ज एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड वाइब्रेशन विल प्रोड्यूस लाउड साउंड। एम्पलीट्यूड जितना ज़्यादा होगा, लार्ज एम्पलीट्यूड होगा ऑफ साउंड वाइब्रेशन विल प्रोड्यूस लाउड साउंड, ज़्यादा ऊंची आवाज़ होगा। ओके, द मिनिमम डिस्टेंस फ्रॉम साउंड रिफ्लेक्टिंग सरफेस टू हियर एन इको इज अबाउट, मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए? इट इज 17.2 मीटर। 17.2 मीटर में आपका मिनिमम डिस्टेंस फ्रॉम साउंड रिफ्लेक्टिंग सरफेस टू हियर एन इको। साउंड लॉस्ट मोर एनर्जी इन एयर,
एयर में ये ज़्यादा एनर्जी वेस्ट कर देता है। एन ऑब्जेक्ट ऑसिलेट्स 50 टाइम्स इन 1 सेकेंड, व्हाट इज इट्स फ्रीक्वेंसी? इट इज 50 हर्ज। 50 हर्ज, 50 times in a second means 50 hertz. Sound of single frequency is called a tone. इसका टोन कैसा है, मतलब एक ही फ्रीक्वेंसी वाले को उसको टोन बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज अल्ट्रासाउंड इज यूज्ड इन इकोकार्डियोग्राफी। Ultrasound is used in X-ray, echocardiography, speedometer, micrometer. It is in echocardiography. Okay, in human being, which of the following produce the sound? It is larynx. Okay, larynx is produce the sound. Lungs नहीं, windpipe नहीं, eardrum तो बिल्कुल भी नहीं. It is larynx. When a tightly stretched band is plugged, when a tightly stretched band is plugged, it vibrate and produce sound. तो ये वाइब्रेट करता है और साउंड प्रोड्यूस करता है। ओनली ऑसिलेट टू एंड फ्रो, प्रोड्यूस साउंड बट डू नॉट वाइब्रेट, वाइब्रेट बट डू नॉट प्रोड्यूस साउंड, वाइब्रेट एंड प्रोड्यूस साउंड। ये दोनों वाइब्रेशन भी करेगा और साउंड भी करेगा। स्ट्रेच बैंड को जब हम ऐसे करके छोड़ देंगे वो वाइब्रेट भी करेगा और साउंड भी प्रोड्यूस करेगा। ऑन व्हाट फैक्टर्स डज द पिच ऑफ साउंड डिपेंड्स? पिच ऑफ साउंड डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी। पिच ऑफ साउंड डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी, राइट? पिच ऑफ साउंड इज डिपेंडेंट on frequency. The SI unit of frequency is hertz. Ultrasound equipment for investigating and tracking medical problems work at frequency higher than 20,000 hertz. Higher than 20,000 hertz पे वो काम करता है अल्ट्रासाउंड। ओके, इन मोस्ट ऑफ द केसेस vibration of objects are not visible because amplitude is very small. In most of the cases, vibration of objects are not visible because amplitude is very small. What is the number of vibration made by a body in 1 second called frequency? The number of vibration made by a body in 1 second is called frequency. Loudness of sound depends upon its amplitude. Loudness of sound depends upon its amplitude. Loudness, okay, amplitude के ऊपर डिपेंड करता है, राइट? सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसी तरह का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बहुत सारे वीडियोस आपको इस चैनल में मिल जाएंगे, तो फटाफट इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको